أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تبارك وتعالى أيضا ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون تمام تعریفیں ہر قسم کی کبریائی اور بڑھائی اللہ وحدہ لا شریک کے لائق و زیبا ہے کہ جس نے ہم لوگوں کو انسان بنایا اشرف المخلوقات قرار دیا ساتھ ہی ساتھ رب العالمین ہم لوگوں کو اسلام جیسے عظیم نعمت اور دولت سے بھی نوازا درود و سلام ہو ہمارے پیارے نبی احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے ذریعے ہم تک دین اسلام پہنچا اور انشاءاللہ ہم لوگ راہ حق پر ہوں گے آج کا جو عنوان ہے سزائیں جو ہمیں نظر نہیں آتی ویسے تو سزائیں اللہ رب العالمین ہم لوگوں پر گناہوں کی وجہ سے غلطیوں کی وجہ سے لغزشوں کی وجہ سے اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرما برداری میں کوتاہی کی وجہ سے اللہ رب العالمین ہمیں گناہوں کے سبب سزائیں دیتا ہے کچھ سزائیں ہم لوگ بآسانی پہچان سکتے دیکھ سکتے ان سزاؤں کا ادراک کر سکتے کچھ سزائیں ایسی بھی ہیں جو انسان سزا نہیں سمجھتا انسان ان سزا کو سزا نہیں سمجھتا اللہ رب العالمین کی جانب سے بہت ہی خطرناک اس پر جو ہے سزائیں آتی ہیں لیکن سزا کو سزا نہیں سمجھتا بلکہ اسباب کے ساتھ جوڑ کر اس سزا کو جو ہے یوں سمجھتا معمولی سمجھ کے اپنی زندگی میں مخوع ہوتا یہ بھی ایک اللہ کی جانب سے ہمارے لئے بہت ہی آزمائش کا ایک آزمائش میں ہم لوگ مبتلا کیے گئے لیکن سزا کو سزا نہ سمجھیں یہ بھی سب سے بڑی آزمائش ہے سزائیں تین قسم کی ہوتی ہیں یہ ایک سزا اللہ رب العالمین جو دنیا میں غلطیاں کیے اللہ کی نافرمانیاں کیے اللہ رب العالمین مہلت دیتے دیتے قیامت میں پورا حساب و کتاب لے کر اس سزا کا بدلہ اللہ رب العالمین قیامت میں دے گا وہ سزا وہاں جو سزا آخرت میں یہ پہلی قسم ہے سمجھئے قیامت میں اللہ رب العالمین پوری جتنے بھی اس کے گناہ تھے سب کا بدلہ قیامت میں اللہ رب العالمین
बिल्कुल यानी राई के दाने के बराबर भी वो कुछ किया है। फ़मन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरह। तो पहली आयत उससे जो है अंदाज़ा लगा लो। तो ये हो गई पहली सज़ा, क़ियामत तक अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे मोहलत, क़ियामत में उसे पूरी सज़ा। शिर्क बिदात गुनाह में मुबतला था, बहुत ऐसे बड़े कबीरा गुनाह जिसे वो मामूली समझ बैठा था, उन तमाम चीज़ों को अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहलत की शक्ल, व अमहिलहुम इन्ना कैदी मतीन व अमहिलहुम। जी अल्लाह के रसूल अल्लाह रब्बुल आलमीन यूँ बताता, मोहलत बाज़ औक़ात इंसान को लंबी मिलती, बाज़ इंसानों को मोहलत कम मिलती, लेकिन कुछ मोहलत लंबी जब मिल जाती है तो उसकी मौत के बाद उसे सख्त गिरी के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन सज़ा देता है। इन्ना कैदी मतीन, अल्लाह ने कहा ये अल्लाह रब्बुल आलमीन जब पकड़ने पर आता है तो बहुत ही ख़तरनाक पकड़ता है। क़ुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यूँ भी बताया, वमा रब्बुका बिज़ल्लामिन लिल-आबिद। जी अल्लाह रब्बुल आलमीन बंदों पर हरगिज़ हरगिज़ ज़ुल्म नहीं करता, कभी भी जुल्म नहीं करता। बंदे अपने आप पर जुल्म करते हैं, इंसान अपने आप पर जुल्म करता है, ना कि उसका परवरदिगार उस पर जुल्म करता है। दूसरी सज़ा, अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में ही उसकी सज़ा दे देता है, कफारा बन जाता। जी गुनाह किया तौबा किया, गुनाह किया इस्तिग़फ़ार किया, तौबा नसूह किया, ऐसी तौबा कि फिर दोबारा वो गलती की तरफ जी मुड़कर भी ना देखे, वो गलती को फिर दोबारा अपनी ज़िंदगी में ना करे, तौबा नसूह किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे की तौबा कबूल किया, दुनिया में उसका मुकम्मल हो गया कफ़ारा, सज़ा मिली दुनिया में, कफ़ारा भी बन गया वो सज़ा। सुबहानअल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया के हद तक क़ियामत के दिन उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन माफ़ करके जन्नत में दाखिल करेगा इंशाअल्लाह। ये दूसरी सज़ा। तीसरी सज़ा दुनिया में भी मिलेगी और आखिरत में भी मिलेगी, सुबहानअल्लाह, अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए। दुनिया में भी सज़ा और आखिरत में भी सज़ा, कैसी सज़ा? अब उस सज़ा को हम लोग अक्सर व बेशतर लोग मामूली समझते, बहुत सारे लोग बहुत सारे सज़ाओं में मुब्तला किए जाते हैं। ये तीन किस्म का अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब है, तरीक़ा अज़ाब देने का, सज़ा देने का। एक तो हो क़ियामत में सज़ा देना, एक सिर्फ दुनिया में सज़ा देना, तीसरी जो किस्म है दुनिया में भी सज़ा और आखिरत में भी सज़ा। जब जब वो गलतियाँ करता उसकी सज़ा दुनिया में मिल गई, लेकिन मुसिर रहा गुनाह पर गुनाह, यानी गुनाह को ऐसे करने लगा कि गुनाह को गुनाह ना समझे, गुनाह को जो है वो मामूली समझकर उस गुनाह को लगातार करता रहा, तो दुनिया में भी उसके लिए आज़ाब है, क़ियामत में भी उसके लिए आज़ाब है। ये हो गई तीन किस्म। देखिए हम हमारे मुआशरे में बहुत सारे लोगों को देखे हैं, मुआशरे के अक्सर व बेशतर अफराद बहुत सारी ऐसी नियामतें उनके पास थी जो छिन गई। जी ये एक ऐसी किस्म है जो इंसान इस सज़ा को सज़ा नहीं समझता, बल्कि असबाब से जोड़कर उस सज़ा को मामूली समझता है, उस सज़ा को सज़ा नहीं समझता। वो कैसे? हम में होंगे कुछ लोग जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की नियामतों में महू थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें बहुत सारी नियामतों से नवाजा, उनके पास पैसे थे, दौलत थी, माल था, वो दुनिया में इज़्ज़त और शरफ के साथ ज़िंदगी गुजारा करते थे, लेकिन वो तमाम नियामतें छिन गई। जी उनका एक मकाम था लेकिन वो तमाम चीज़ें छिन गई, तमाम चीज़ें छिन गई,
तो फिर भी इंसान ये समझता कि भाई मेरी गलती की वजह से नहीं, मेरी मुझ पे ये सजा है, ये नहीं समझता, बल्कि असबाब को तलाश करके उस असबाब से इन सजाओं को जोड़कर अपने आप को बरी करता, फिर उस सजा में वो मुबतला है, उस सजा को सजा नहीं समझता। ये किस्म है जो इंसानों को नजर नहीं आती सजा, ये भी एक किस्म है जो इंसानों को ये सजा नजर नहीं आती। जरा अंदाजा लगाएं, कुछ ऐसे भी लोग पाए जाते सजा को जोड़कर, जो यानी सजा को जो जोड़कर या वो जो गलतियां किए उन गलतियों को किसी सबब से जो है जोड़कर जो है बता देना कि भाई मैं ऐसा किया होता तो वैसे होता। जी एक हदीस में तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं बताए, फ़ैन्ना लव तफ्तहु बाब शैतान। ये जो लव अगर वगर की जो बातें हैं ना, शैतान के दरवाजे को खोल देते। तो ये एक ऐसा दरवाज़ा है जिसे हम हमेशा खोलते ही रहते, हमेशा खोलते ही रहते। जी ये तो हो गई आजमाइशें हम लोगों को समझ में आती, अचानक किसी की मौत हो गई, अचानक कुछ हो गया, अचानक बीमार पड़ गए, अचानक हाथ टूट गया, ये तमाम चीज़ें नज़र आने वाली चीज़ें, जो अज़ाब या जो सज़ा हम लोगों को नज़र नहीं आते उनमें से एक ये भी है। आगे देखिए उलमा की तौहीन या उलमा से दूरी, उलमा के एहतराम में कमी बेशी, उलमा की नाकदरी। एक हो गई नियमत की नाकदरी, इंसान नियमत की नाकदरी करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे बहुत सारी सजाएं देता है। कुछ ऐसी नियमतें, कुछ ऐसी अल्लाह रब्बुल आलमीन हम लोगों को नियमतें देकर है, अगर हम उन नियमतों की नाकदरी करने लग जाएं, उन नियमतों का पासो लिहाज ना रखें, उन नियमतों को सही मानों में इस्तेमाल ना करें, तो फिर समझो अल्लाह का आदाब हम पर आएगा, सजाएं मुसल्लत हम पर ज़रूर होंगी। उन सजाओं को हम लोग सजाएं ना समझें तो ये हमारी बड़ी हिमाकत है, बहुत बड़ी हिमाकत है। देखिए सही बुखारी और सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है उलमा की नाकदरी। इस ताल्लुक से अगर उलमा हमारे दरमियान हों, उनसे इल्म हासिल ना करें, उनसे इस्तिफादा ना हो, जी इल्म उनसे ना सीखें, फिर उन उलमा को एक तरफ तो उन उलमा की बेइज्जती हो, उन उलमा से हम लोग दूर भागें, ये भी एक सबसे बड़ी आज के दौर में एक सज़ा है। क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन्ना अल्लाह ला यक़बिदुल इल्म इंतज़ाअन यंतज़िउहु मिनल इबाद। अल्लाह रब्बुल आलमीन जी इल्म को ऐसे उठाने लेता जैसे बंदों के पास कुछ इल्म है, उसे उस इल्म को छीन ले। इल्म किसी से छीन नहीं सकते जी, ऐसा नहीं। बंदों के पास अगर कोई चीज़ है या कोई उसके पास साजो सामान है या उसके पास कुछ कीमती अशिया हैं, उसे छीन लिए, वो छीन सकते, इल्म इस तरह जो है छीना नहीं जा सकता, किसी से इल्म इस तरह छीना नहीं जा सकता। कहते हैं वलाकिन युक्बदुल इल्म बिक़ब्दिल उलमा, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे इल्म को जो है उचक लेता है, इल्म को कैसे अल्लाह रब्बुल आलमीन उठा लेता है, उलमा की मौत के ज़रिए। उलमा को अल्लाह रब्बुल आलमीन उठा लेगा, उलमा की वफ़ात हो जाएंगी, उलमा दुनिया से चल बसेंगे। बस समझ में आ गई? फिर कहते हैं हत्ता इज़ा लम यबका आलिमन, कोई भी आलिम दुनिया में बाकी नहीं रहेगा। फिर उसके बाद क्या होगा? एक ऐसा दौर आएगा, इत्तखज़न्नासु रुऊसन जुहालन। तो फिर लोग क्या करेंगे? अपने सरदार या अपना बड़ा किसे बनाएंगे? जाहिलों को बनाएंगे।
उनके सरदार कौन होंगे भाई? जाहिल लोग होंगे। क्या करेंगे? उनसे फतवा पूछेंगे। फतवा जाके जाहिलों से पूछेंगे, जाहिल फतवा देंगे। कैसे फतवा देंगे? बग़ैर इल्म, बग़ैर इल्म के फतवा देंगे। उनके पास कोई इल्म नहीं होगा, ना कुरान का ना हदीस का, किसी चीज़ का इल्म नहीं होगा। फिर क्या होगा? ضَلُّوا فَأَضَلُّوا, खुद भी गुमराह होंगे और दूसरों को भी गुमराह करेंगे। इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमतुल्लाहि अलैह फतहुल बारी में जी शरह में जो है कहते हैं, सही बुखारी की शरह में, ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है। क्या? इब्न हजर अल अस्क़लानी रहमतुल्लाहि अलैह कहते हैं, इस हदीस से ये बात हम लोगों को मालूम हुई, उलमा का दुनिया से चला जाना जी उसी से इल्म भी ख़त्म हो जाएगा, सही इल्म ख़त्म हो जाएगा। याद रखिए, उलमा की कदर करें, उलमा की कदर करें, उलमा का एहतराम हमारे दिलों में हो जी, उन उलमा से हम लोग इल्म हासिल करें, उन उलमा को हम लोग इल्म सिखाने पर आमदा करें, मजबूर करें जी। आज हमारे पास उलमा हैं, लेकिन उन उलमा की इज्जत और उनका एहतराम ऐसे हो गया, समझ लो किसी कोई किसी आलिम के पास अच्छा बोलना आता है जी, समझते कि भाई यही भाई सब कुछ यही, अब उनके अलावा किसी के पास इल्म हासिल करेंगे ही नहीं, ऐसा नहीं जी। जो उलमाए रब्बानियीन हैं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपना लौ लगाने वाले उलमा, अल्लाह रब्बुल आलमीन का तक्वा इख्तियार करने वाले, याद रखे इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा जी, अल्लाह रब्बुल आलमीन का सही मानों में डर वही उलमा के पास होगा, बंदों में से। बंदे तो हैं, बंदे भी अल्लाह से डरते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का सही मानों में डर उन्हीं उलमा के पास होगा। समीईन जी, ऐसे हम लोग हमारे मुआशरे में लोगों को देखते हैं, उलमा की बड़ी नाकदरी और उनसे इल्म सीखने में हम लोग बहुत ही कोताहियां करते हैं। ये भी एक सबसे ऐसी एक सज़ा है जिसे हम लोग नहीं समझ पाते हैं। अपना मुहासबा करें, अपना मुहासबा करें, नियामतों की नाकदरी और उलमा की नाकदरी, ये भी बहुत ही अहम चीज़ों में की एक चीज़ है। उसी तरह आइए हम देखते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम लोगों पर कुछ सज़ाएं मुसल्लत करता है, उन सज़ाओं में से एक सज़ा ये भी है जो नज़र नहीं आती, वो ये कि हम अच्छे दोस्तों को ठुकरा कर बुरे दोस्तों का इंतखाब करते हैं। अच्छा दोस्त जो आपका नमाजी दोस्त था, उस दोस्त को आप मामूली समझ लिए, उस दोस्त को आप ठुकरा दिए, उस दोस्त को आप दुश्मन बना लिए, इसलिए कि वो आपको हमेशा नेकी की तरफ आमदा करता, बुराइयों से रोकने पर वो ज़्यादा आप तवज्जा देता, तो ऐसे दोस्त को आप मामूली समझकर उसे हटा दिए, अपनी ज़िंदगी से दूर कर दिए। ऐसे दोस्त के साथ आप जो है ताल्लुक़ जोड़ लिए जो दोस्त आपका दुनियादार हो, दुनिया की बातें करने वाला हो, आपको दीन से दूर रखकर दुनिया की लज्जतों में मुब्तला करने वाला दोस्त, ऐसे दोस्त को आप ये समझ लिए कि मैं नियामतों में हूँ, ये भी एक सज़ा है, ये भी एक सज़ा है। इन चीज़ों की तरफ तवज्जा दें। आइए देखते हैं कुछ और सज़ाएँ जो हम लोगों को नज़र नहीं आती, उनमें से एक ये कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िक्र में बैठें, हमारा दिल अल्लाह के ज़िक्र से जी क्या होना जी ताल्लुक़ में कमी, या ताल्लुक़ ऐसा कि वे जल भाग जाएं। मस्जिद को तो जाते हैं, लेकिन मस्जिद में देर से बैठने पर हमारा दिल जी मुस्तरिब हो जाए, हम लोग वहशत महसूस करें, डर, ऐसे गए ऐसे आए, आयन मौके पर गए आयन मौके से वापस निकल गए, ऐसे नहीं। बहुत सारे लोगों की एक आदत होती मस्जिदों में, सुभान अल्लाह, बैठते कम
बैठते कम, बातें ज़्यादा करते, बैठते कम, मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल ज़्यादा करते, मस्जिदों में जाते कम, बातें उन पर उनकी ज़बान से ज़्यादा निकलती, मस्जिदों में जाते तो सही लेकिन गीबतों में मुबतला होते, मस्जिदों को जाते तो सही जी, इबादतों की जगह हम लोग दूसरे मामलात को जो है मस्जिद में ले जाते हैं। ऐसा ना हो, ये भी एक आदाब है, ये भी एक आदाब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत से हम रूगरदानी कर रहे हैं, अल्लाह की इबादत से हम जो है दूर भाग रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत से, अल्लाह के जिक्र से हमारा दिल मुतमईन ना हो, सुकून ना हो, राहत महसूस ना करे, ये भी एक अल्लाह का आदाब है जी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अल्लाह का जिक्र किया करते थे, काना यज़कुरुल्लाह फ़ी कुल्ली अहयानि, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा अल्लाह का जिक्र किया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से उन जिन लोगों का ताल्लुक मस्जिद से है जी, उन लोगों को क़ियामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने अर्श के नीचे जो है सुबहानअल्लाह जगह मिलेगी, ये मामूली बात नहीं है जी। यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु, क़ियामत अर्श नहीं मेरे भाई, अल्लाह का जो साया होगा, कौन सा साया होगा नहीं मालूम, मैं अर्श बोल दिया, यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लु जी। रजुलुन नशा फ़ी इबादतिल्लाह, एक है रजुलुन ज़िक्रल्लाह खालियन फ़फ़ाज़त ऐना, उस उन्हीं में से एक अल्लाह रब्बुल आलमीन उस बंदे का भी जिक्र करते हैं जी, जिसका दिल मुअल्लक़ुन बिल मसाजिद जी, मस्जिदों से जुड़ा रहे, मस्जिदों से जुड़ा रहे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे बंदे को अपने साए के नीचे जगह देगा, अल्लाह का साया होगा, अल्लाह अपने साए के नीचे जगह देगा। कैसे देगा अल्लाह रब्बुल आलमीन, सुबहानअल्लाह। जब हम लोग मस्जिद तो जाते हैं, मस्जिद में बैठना हमारे लिए दुश्वारी हो, मस्जिद में हमारे लिए वक्त बिताना दुश्वारी हो, मस्जिद में बैठकर अल्लाह का जिक्र करना हमारे लिए दुश्वारी हो, ये भी एक किस्म का आदाब है, इससे भी जो है इंसान बचना चाहिए। उसी तरह इंसान अपने किरदार को और अपने गुफ्तार को एक ज़माने में अच्छा रखा था, अचानक से बदल लिया जी, हालात उसे मजबूर किए, लोगों के बताने पर या लोगों को देख कर इंसान अपने आप को बदल ले, ये भी एक किस्म का आदाब है जो इंसान उस चीज़ को नहीं समझता जी। एक इंसान ऐसा था, इल्म हासिल करने वाला था, लोगों के नज़दीक उलमा के पास बैठता था, उलमा से इस्तेफादा करता था, उलमा से उसका ताल्लुक था, मस्जिद से उसका ताल्लुक था, सब कुछ था, लेकिन एक ऐसा वक्त भी आ गया उस पर कि वो ख़ुद कहता है कि भाई मैं बहुत कुछ किया करता था, इल्म से मेरा लगाव था, मैं बहुत कुछ किया करता था, लेकिन अब ऐसे हो गया कि भाई मुझे कोई दिलचस्पी है ही नहीं। ये भी एक किस्म का आदाब है जो इंसान इस चीज़ को नहीं समझता। याद रखिए जी, कुछ ऐसे बुरे दोस्त, फ़क़य्यदना लहुम क़ुरनाअ फ़ज़य्यनू लहुम मा बैना अयदीहिम जी, ऐसे लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारे पीछे मुसल्लत करेगा, ऐसे क़ुरना, ऐसे दोस्त रहेंगे जो हम लोगों को दुनियावी ज़िंदगी को इतनी ज़ेबो ज़ीनत के साथ बताएंगे, हम लोग उसे जो है समझेंगे यही दुनिया, यही है सब कुछ, यही है आखिरत भूल जाएंगे। ऐसे भी जो है आज हमारे पास हमारे मुआशरे में लोगों को देखने में मिलता है। एक ऐसा शख्स जो एक ज़माने में दाढ़ी रखता था जी, अचानक से शादी हुई, शादी के दूसरे दिन पूरी दाढ़ी ख़त्म हो गई, दाढ़ी पूरे मुंडवा लिया, गोया कि वो अपनी बीवी की आदत को अपना रहा है, जनानियत को अपना कर वो अब एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सुन्नत को जो है वो सुबहानअल्लाह पामाल किया। ऐसे भी कुछ लोग पाए जाते हैं। एक ज़माने में लोग नमाजी हुआ करते थे, लेकिन वक्त ऐसे गुज़रा कि वो अपने आप को बदल लिया। ये भी एक किस्म का आदाब है जो इंसान उसे आदाब ना समझे। याद रखिए, नेमतों का छिन जाना, नेमतें चाहे छोटी हो या बड़ी, नेमतें अगर हमसे जो है छिन जाती हैं, उन नेमतों के छिन जाने पर हम अपना मुहासबा ज़रूर करें, अपना जायज़ा ज़रूर लें, अपने आप से ज़रूर सवाल करें कि भाई मैं किस वजह से इस मकाम पर आ पहुँचा हूँ,
अल्लाह की कई नियामतें मुझ मेरे साथ थीं, आज उन नियामतों से मैं महरूम किया गया, किस वजह से? ये सवालात इंसान अपने आप से ज़रूर करें। सामईन, ये कुछ बातें थी मुझे आपके सामने गोश गुजार करने की, मैं सआदतमंदी हासिल किया। ये शेख मुख्तरम उस मौलाना अब्दुल हसीब उमरी मदनी हफिज़हुल्लाह का ये खुतबा जी, जो सज़ाएं नज़र नहीं आती, सज़ाएं ऐसी जो नज़र नहीं आती, उनका खुतबा मैं सुना, उनके खुतबे से जो है मैं माखूज़ किया हूँ भाई। ये खुतबा पूरा जो है शेख का ही है, समझो शेख मुहतरम का खुतबा है जो मैं आपके सामने जो है पेश किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ गो हूँ कि रब्बुल आलमीन मुझे भी और आपको भी जी ज़्यादा से ज़्यादा दीन इस्लाम पर हमेशा बाकी रहने की अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौफीक और सआदत मांगते रहें। अल्लाह मुझे भी और आपको भी जो बातें सुनते हैं उन बातों के मुताबिक अमल की तौफीक दे। आखिर में एक मेरी जानिब से जो बातें, जो सज़ाएँ नज़र नहीं आती, वो है लोगों की बददुआ जी। कुछ बीमारियाँ हमारी ख़त्म हो जाती जी, कुछ बीमारियाँ हमारी ख़त्म हो जाती सज़ा के तौर पर आई भाई। एक इंसान कोई गुनाह किया जी, उसे सज़ा मिली जी, तौबा किया, इस्तिग़फ़ार किया, उस सज़ा से बाहर आ गया। लेकिन कुछ बददुआएँ, अल्लाह के रसूल हसन फरमाते हैं, इत्तकी दावत अलमज़लूम, इत्तकी दावत अलमज़लूम फ़इन्नहु लैसा बैनहु व बैनल्लाहि हिजाब। तुम लोग ज़ालिम मज़लूम की बददुआ से बचो, ज़ुल्म किसी भी सूरत में किसी पर नहीं करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ज़ुल्म अपने ऊपर हराम किया, फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन उस ज़ुल्म को बंदों पर भी हराम कर दिया। कहा इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी फला तज़ालिमु, ऐ लोगो मैं अपने आप पर जुल्म को जो है हराम करार देता हूँ। अल्लाह अपने ऊपर जुल्म को हराम करार दिया। हम कौन होते भाई अपने भाई पर जुल्म करें, या अपने ऐसे लोगों पर जुल्म करें जो मुआशरे में कमज़ोर हों, जो कमज़ोर तबके से हों या कमज़ोर इंसान हों। ताकतवर इंसान ये नहीं समझना कि मैं बहुत कुछ हूँ। होता है ऐसे कुछ लोग, कुछ लोगों की बददुआ में रहते हैं, सारी ज़िंदगी उसी बददुआ पर उनकी जो है गुजर जाती, लेकिन वो सज़ा सज़ा नहीं समझते, सज़ा सज़ा नहीं समझते। लोगों की आह, लोगों की बददुआ से बचना चाहिए। इसलिए अगर किसी की आह लग गई, समझिए ना, ऊपर वाला सुन लिया वो आह, सुभानअल्लाह, वो बंदे की आह में और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरमियान कोई पर्दा नहीं, कोई हाहिल नहीं। ये ऐसे बद्दुआ दिया और ऐसे कबूल हो गई बद्दुआ। बद्दुआ से बचना चाहिए, बद्दुआ से बचना चाहिए। बाज़ लोगों की बद्दुआ हमारी सारी ज़िंदगी को तबाह और बर्बाद कर देगी। सारी ज़िंदगी हम लोग किसी ना किसी, सुभान अल्लाह, या तो बुराई में मुब्तला होकर रह जाएंगे, या तो किसी जी बीमारी में मुब्तला होकर रह जाएंगे, या किसी ऐसे गलत कामों में इंसान मुब्तला हो जाएगा जो पता नहीं किसकी बददुआ कैसी होगी जी। जिस इंसान जिस तरीके से किसी पर बददुआ करता है, हो ना हो वो हालात उस पर जो है मजबूर करते हैं बददुआ देने पर। ऐसे बददुआ से बचें, हो सकता उसकी सज़ा दुनिया में भी मिले, आखिरत में भी मिले। ये एक सज़ा ऐसी है जिसे इंसान मामूली समझता है। इन तमाम चीज़ों से बचने की ज़रूरत है। अब मुझे भी और आपको भी चाहिए आपसी ताल्लुकात को जी उस्तवार करें, आपसी ताल्लुकात को निभाएं, आपसी ताल्लुकात को तोड़कर ज़िंदगी ना गुजारें। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन अरादा अन यबसुत लहु फी रिज़्क़ी व अन युनसअ लहु फी अथरी फलयसिल रहीमा। जो अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ जी, खुशी इंसान चाहता है, मसरत इंसान चाहता है, शादमानी इंसान चाहता है, सुकून की ज़िंदगी इंसान चाहता है, खुश इंसान उस वक्त होगा जब वो सुकून की ज़िंदगी गुजारेगा। सही है गलत? जब इंसान सुकून और राहत को खो दे उसकी खुशियाँ ख़त्म हो जाएंगी जी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो चीज़ें बताते हैं,
अगर कोई इंसान ये चाहता है कि भाई उसकी उम्र लंबी हो, उसकी उम्र लंबी हो, मन अरादा यबसुत लहू फी रिज़्क़ी, एक तो है उसके रिस्क में बढ़ोतरी हो, कमाता है कमाता है लेकिन उसकी कमाई में बरकत नहीं, लेकिन इंसान चाहता है भाई मेरी कमाई में बरकत हो, मेरा बिजनेस बिल्कुल जी आसमान आसमान पे जो है रहे जी हमेशा, इंसान चाहता है कि भाई उसकी कमाई में बरकत हो बरकत हो बरकत हो, वो करोड़पति बनना चाहता है, ऐसा चाहते हैं उसी तरह अपनी उम्र भी लंबी हो, सेहत सेहतमंद जिंदगी गुजारना चाहते हो तो क्या करो, फलियसिल रहीमा, रिश्तेदारी का पासो लिहाज रखो। आज रिश्तेदारी ऐसी है जी, रिश्तेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहती अय अल्लाह तो उससे जुड़ जा जो मुझे जोड़ दे, उससे टूट जा जो मुझे तोड़ ले, रिश्तेदारी को हरगिज मामूली ना समझें, इसलिए कि ये ताल्लुक अल्लाह से, ये भी एक ऐसी चीज़ है जिसे इंसान सजा नहीं समझता। माँ बाप को ओल्ड एज होम में छोड़ के अपने घर में सुकून की ज़िंदगी चाहते हो, अल्लाह की सज़ा है, अल्लाह की सज़ा है कि आप अपने माँ बाप को अब ओल्ड एज होम में छोड़ें, उनकी हालतें क्या हैं, वो क्या खाते क्या पीते, वो कैसी जिंदगियां जिंदगियों में गुजर रहे हैं नहीं मालूम। बहुत सारे ऐसे रिश्ते हैं जिसे हम लोग जी उन रिश्तों का पासो लिहाज भी नहीं रखते, इन तमाम चीज़ों की तरफ तवज्जा दें। कैसे रिश्ते हैं भाई, ऐसे रिश्ते जिसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही अहमियत के साथ बताए, चचा का रिश्ता है, मामू का रिश्ता है, खूनी रिश्ते, ये माँ की जानिब से मामू जी, बाप की जानिब से चचा, बाप की जानिब से फूफी फूफी, माँ की जानिब से खाला, ये ऐसे रिश्ते हैं जिसे मामूली ना समझें। समीईन, ये ऐसी ज़रूरियात आज हमारे पास बहुत हैं, बहुत सारी परेशानियाँ आज हमारे पास हैं, सजाओं की शक्ल में है, लेकिन हम लोग नहीं समझते जी, जैसी करनी वैसी भरनी, सुने होंगे ना, जैसी करनी वैसी भरनी, झोली में जी नियत में खतरा, झोली में फतरा, नियत में खतरा झोली में पतरा जी, कमा तदीनु तुदान, अरबी में एक महावरा है, कमा तदीनु तुदान, आप जिस इंसान के साथ जिस तरह करोगे वैसे ही तुम्हारे साथ भी होगा जी। आज हमारे पास माशरे में लोगों को देखते हैं, कोई एक शख्स अपनी माँ को गाली दिया, अपनी माँ को गाली दिया, एक वक्त आएगा उसका बेटा या उसकी बेटी उसे गाली देगी, याद रखिए वो औलाद छोड़ेगी नहीं, हालांकि वो कभी सुने नहीं, कभी नहीं सुने, लेकिन होता, ये माशरे में होकर है, हम लोग देख रहे हैं, ये भी एक ऐसी सज़ा है। इंसान ये समझता खुशी की ज़िंदगी ये है कि भाई मैं आराम से हूँ, मुझे कोई तकलीफ़ नहीं, मुझे परेशानी नहीं, मेरी सेहत अच्छी है, मैं सब कुछ हूँ, सब कुछ हैं ज़रूर, लेकिन अल्लाह की नियामत की नाकदरी की है ना, अल्लाह की कई कितनी नियामतों की नाकदरी की है, अल्लाह की कई ऐसी नियामतें हैं, माँ बाप भी एक नियामत है, माँ बाप भी एक नियामत है, नाकदरी ना करें, रिश्तेदारी भी एक नियामत है, नाकदरी ना करें, इन तमाम चीज़ों से बचने की ज़रूरत है। ये कुछ बातें थी, मैं आप लोगों के सामने बताना मुनासिब समझा, अल्लाह मुझे भी और आपको भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक अमल की तौफीक दे। जो सज़ाएं हम पर हैं, जो सज़ाएं हम लोगों को नज़र नहीं आ रही जी, जिन सज़ाओं का जिक्र हम लोग किए सुने, उन तमाम चीज़ों से हम लोग अपने आप को बचाने की कोशिश करें। वैसे तो बहुत सारी सज़ाएँ ऐसी हैं जो हम लोगों को नज़र नहीं आती, मुख्तसर कुछ बातें मैं आप लोगों के सामने गोश गुजार किया, अल्लाह मुझे भी और आपको भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए।